अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपका मेज़बान मोहम्मद काशिफ डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों की खिदमत में आज 60 बकरों की लाट लेके आए कुर्बानी 2021 के लिए। सारे खस्सी, दो दांत, राजनपुरी, गुलाबी बकरे। सबसे पहले आप दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है। इंशाल्लाह आपको वीडियो में गाइड भी करूँगा, मालूमात भी दूँगा। और अगर आपको किसी भी चीज़ की इन्फॉर्मेशन लेनी हो खुराक के मुतालिक या बकरों को मोटा करने के मुतालिक, तो वो भी आपको व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करूँगा। तो चीज़ें देखें माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक चीज़ है। सब के सब गुलाबी माशाल्लाह और दो दांत खसी बकरे। टोटल 60 बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, एक से बढ़कर एक बकरा है। और इनका जिंदा वेट जो है ना, एक एक बकरे का माशाल्लाह 70 केजी वाला भी है, 80 केजी वाला बकरा भी है, 60 केजी वाला बकरा भी है। एक से बढ़कर एक बकरे हैं माशाल्लाह। आज जो दोस्तों को रेट देने वाला वो इंतहाई मुनासिब प्राइस अल्हम्दुलिल्लाह से। और ओरिजिनल बकरे हैं सारे के सारे। अगर कोई भाई मेरे फार्म का विज़िट करना चाहता है तो वो भी आ सकता है। डेरा गाजी खान मेरी लोकेशन है। अगर नहीं आ सकते, मसरूफियात ज़्यादा हैं, तो आपको कार्गो भी करवा दूँगा। कार्गो हाल पाकिस्तान में अवेलेबल है। इंशाल्लाह आप दोस्तों को मुनासिब से मुनासिब प्राइस में देंगे। आप मेरा व्हाट्सअप नंबर नोट कर लें, 0315 0445600। ये मेरा व्हाट्सअप और कॉल नंबर है, ये आप नोट कर लें। इंशाल्लाह अगर आपको लेने हैं बकरे तो आप रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब से मुनासिब प्राइस मिल देंगे। ये आपके सामने माशाल्लाह जंतर वगैरह भी खा रहे हैं इसी तरह। ये देखें माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक बकरा है। सब के सब गुलाबी में माशाल्लाह और ख़ूबसूरत दो दांत सारे खसी बकरे। टोटल 60 की लाट है। और ये आज इंशाल्लाह आपको दोस्तों को मुनासिब प्राइस में मिलेंगे। ये दोस्तों आपको सारी की सारी लाट इंशाल्लाह 58,500 के हिसाब से आपको मिलेगी। बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस है, कोई 60 नहीं, कोई 65,000 नहीं। आज बिल्कुल मुनासिब प्राइस लेके आए दोस्तों खिदमत में 58,500 के हिसाब से माशाल्लाह। 80 केजी वाला बकरा भी मौजूद है, 90 केजी वाला। सारे गुलाबी में माशाल्लाह खूबसूरत बकरे एक से बढ़कर। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह भाई, ओरिजिनल चीज़ें आप दोस्तों की खिदमत में लेके आए अल्हम्दुलिल्लाह से। परसों अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 8 बकरों की सैंपल की तौर पर वीडियो लगाई थी, वो अल्हम्दुलिल्लाह सेल हो गए। अब ये 60 बकरों की वीडियो लगा रहा हूँ। तो काफ़ी सारे दोस्त नाराज़ हो रहे थे, काशिफ भैया हमें बकरे दिखाएं, आप बकरे नहीं दिखा रहे। तो मैंने सोचा आप दोस्तों को आज बकरे दिखाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। सब के सब गुलाबी बकरे हैं, ये आप देख सकते हैं मेरे भाई। इनका वेट भी चेक करें, खूबसूरती भी देखें माशाल्लाह। सारे ज़बरदस्त बकरे हैं। 60 बकरों की टोटल लाट है। तो जिस भाई को चाहिए रब्ता कर सकता है इंशाल्लाह। आप दोस्तों को 58,500 लास्ट प्राइस है। ये देखें माशाल्लाह भाई, एक से बढ़कर एक बकरा है। सिर्फ एक अबलक खड़ा है और एक जो दो बकरे अबलक हैं, बाकी 58 बकरे जो है ना सारे गुलाबी ओरिजिनल चीज़ है माशाल्लाह। एक से बढ़कर एक चीज़ है। तो ये देखें, इनकी खूबसूरती भी चेक करें, वज़न भी देखें माशाल्लाह। सब के सब ये माशाल्लाह फ़ाहद भाई के पास जानवर मौजूद हैं। ये देखें फ़ाहद भाई आपको जानवर भी दिखा रहे हैं। ये देखें माशाल्लाह, वज़न देखें इसका। ये तकरीबन इसका ज़िंदा वेट 65 किलो है, ठीक है ना। ये देखें माशाल्लाह, सारे के सारे खूबसूरत बकरे हैं। ये देखें माशाल्लाह भाई, टोटल 60 बकरों की लाट है। और आपको 58,500 के हिसाब से फाइनल प्राइस बिल्कुल ही और स्पेशल ऑफ़र लेके आए हूँ समझा आपके लिए। ये देखिए माशाल्लाह, वो दूसरे लोग कहते हैं कि 35-36 हज़ार वाले बकरे आपको देंगे, लेकिन नहीं, हम सीधा रेट मांगते हैं। इंशाल्लाह आप दोस्तों को फाइनल और लास्ट प्राइस है। 80 केजी वाला बकरा भी मौजूद है, 90 केजी वाला भी है। सारे आपको एक ही इनके रेट के हिसाब से मिलेंगे, एक बकरे इनके। ये देखिए माशाल्लाह भाई, ज़बरदस्त लाट लेके आए हैं माशाल्लाह हम दोस्तों की खिदमत में आज अल्हम्दुलिल्लाह। सारे गुलाबी बकरे हैं, सबसे बढ़कर एक से बढ़कर एक बकरा है। देखिए माशाल्लाह। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो सब दोस्तों से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो के एंड में आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर साथ में दी घंटी के निशान को लाजमी दबाएं। और कमेंट में बताएं कि मेरी वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।